इतना बड़ा ट्रक और हम ले जाने वाले हैं ये सारे ट्रैक्टर और हम करेंगे खेती। वो चलो हमने ये ट्रैक्टर और जेसीबी और सारी जीप, ये सारे ट्रैक्टर और जेसीबी और जीप ये सारे हम लेके जाएंगे अपने फार्म में। वो चलो कितना प्यारा जेसीबी है। वो ये है ग्रीन कलर की और रेड कलर का अपना ट्रक। वो ये इतना बड़ा ट्रक, चलो इस वाले ट्रैक्टर को भी हम रख लेते हैं और इसे भी। वाह क्या है ये, वाह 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 वाह, ये चलो हम लेके चलते हैं। वाह वो बूढ़ी बाबा, चलो और भी आएंगे दोबारा। वाह चलो ये वाली ट्रॉली और उसके साथ वाली ट्रॉली और पानी का टैंकर, ये सभी भी हमें लेके जाने हैं। वो चलो सभी को हम रख लेते हैं अपने ट्रक में। वो ये वाले भी रख लेते हैं ट्रॉली। वाह ओ पानी का टैंकर। वाह वाह ये 3 वाली ट्रॉली और ये बड़ी वाली ट्रॉली। वाह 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 चलो हमने रख लिए, चलो चलते हैं। वाह यहाँ हमारी खेती हो रही है, ये है हमारा फार्म। वाह ये हमारा है बगीचा। वाह यहीं पर हम खेती करेंगे और सारा सामान हम यहीं रखेंगे और ये है हमारे जानवर। वो हम ट्रक लेकर आ गए, चलो सभी सामान यहीं उतारते हैं। सबसे पहले अपनी जिप्सी को उतारते हैं। वो ये जिप्सी हम अपने घर में रख देते हैं फार्म में, और ये जेसीबी, वाह ये अपना ट्रैक्टर। वाह ओह माय गॉड नाइस सुपर। वाह वाह जेसीबी। वाह वाह ये ट्रैक्टर, ये है जेसीबी, एक और जेसीबी। वाह वाह ये अपना ट्रैक्टर। वाह ये सारे ग्रीन है, ग्रीन कलर के ट्रैक्टर ट्रॉली, ये अपनी आगे ट्रॉली और टैंकर, ये है पानी का टैंकर। वाह चलो इसे रखते हैं, एक साइड करते हैं और ये ट्रॉली भी रखते हैं एक साइड पे। वाह वाह ट्रॉली, ये पानी का टैंकर। वाह ये सभी अपने फार्म में काम आने वाली चीजें हैं। वो वाह सुपर। वाह ये ट्रॉली। वाह चलो बच्चों लाइक और सब्सक्राइब कर दो सभी बच्चे आगे और वीडियो देखने के लिए। वाह